अगर मैं आपसे कहूँ कि दुनिया का पहला हवाई जहाज अमेरिका में नहीं बल्कि भारत में बनाया गया था और वो भी राइट ब्रदर्स से पूरे 8 साल पहले, आखिर क्यों ये राज आज तक किसी को पता नहीं चला। साल 1895 में मुंबई के स्वीकर बाबूजी तलपड़े। वैसे अपना हवाई जहाज बनाया और उसे उड़ाया भी, लेकिन उस वक्त भारत अंग्रेजों के कब्जे में था, इसीलिए इस आविष्कार को दबा दिया गया और दुनिया ने क्रेडिट राइट ब्रदर्स को दे दिया। अब सोचो, अंग्रेजों ने जब ये सच दबाया तो और कितने बात होंगे जो हमें नहीं बताया गया। लाइक करो और सब्सक्राइब।